गहरा और हरा भरा जंगल सुबह की नर्म रोशनी में धीरे धीरे जाग रहा था। ऊंचे दरख्तों के पत्तों से छनकर आती हुई धूप जमीन पर सुनहरी लकीरें बना रही थी। परिंदों की चहचहाट, पत्तों की सरसराहट और दूर बहते पानी की आवाज इस जंगल को जिंदगी से भर रही थी। इसी जंगल में एक जवान शेर रहता था जिसका नाम शेरू था। शेरू सिर्फ ताकतवर ही नहीं बल्कि अपनी ताकत पर बहुत ज्यादा फख्र भी करता था। उसे लगता था कि जंगल का कोई भी जानवर उसका मुकाबला नहीं कर सकता और इसी सोच ने उसके दिल में अहंकार पैदा कर दिया था। शेरू अपनी शान से जंगल के रास्तों पर चलता और छोटे जानवर उसे देखकर चुप हो जाते। कोई हिरन होता तो सर झुका लेता, कोई खरगोश होता तो झाड़ियों में छुप जाता। शेरू को ये डर पसंद आता था। वो सोचता था कि डर ही असली हुक्मरानी है। जब कोई कमजोर जानवर मदद मांगता, शेरू बेपरवाही से कहता, जो कमजोर होता है वो अपनी कमजोरी का खुद जिम्मेदार होता है। उसके लफ्जों में रहम नहीं, सिर्फ गुरूर होता। जंगल के बुजुर्ग जानवर, खासकर एक समझदार हाथी, शेरू को समझाने की कोशिश करते रहते। हाथी कहता, बेटा, सिर्फ ताकत का सहारा लंबी मुद्दत तक काम नहीं आता, दिल की ताकत भी जरूरी होती है। मगर शेरू हंसकर उसकी बात टाल देता। उसके लिए दुनिया सिर्फ जीत और हार का खेल थी और वो समझता था कि हार उसके लिए बनी ही नहीं। इसी जंगल के एक कोने में एक जगह थी जिसे अंधेरी वादी कहा जाता था। ये वादी हमेशा धुंध और अंधेरे में लिपटी रहती। लोग कहते थे कि वहाँ एक खूंखार काला अजगर रहता है जो सदियों से सो रहा था। कोई भी जानवर उस जगह का रुख नहीं करता था। मगर एक दिन जंगल में खबर फैली कि अजगर जाग चुका है। जमीन हल्की हल्की लरजने लगी, परिंदे बेचैन हो गए और जानवरों के दिलों में खौफ बस गया। माएँ अपने बच्चों को सीने से लगाकर छुपने लगी। हिरन और बंदर घने दरख्तों के पीछे पनाह लेने लगे। जंगल में पहली बार ऐसा खौफ महसूस हो रहा था जो सबको एक जैसा कमजोर बना रहा था। सबकी नजर एक ही तरफ थी, शेरू पर। सबको उम्मीद थी कि शेर उनकी हिफाजत करेगा। शेरू ने जब ये खबर सुनी तो उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। उसने जोर से गरज कर कहा, बस एक अजगर से तुम सब डर गए हो, मैं अकेला ही उसे हराकर वापस आऊंगा। बुजुर्ग हाथी ने फिर समझाया, बेटा, ये दुश्मन बहुत ताकतवर है, बेहतर है सब मिलकर चलें। मगर शेरू ने किसी की बात नहीं सुनी। उसके लिए ये अपनी शान दिखाने का मौका था। अगले ही लम्हे शेरू अंधेरी वादी की तरफ रवाना हो गया। जंगल के जानवर पीछे खड़े उसे जाते हुए देखते रहे। कुछ की आंखों में आंसू थे, कुछ के लबों पर दुआ। जंगल का दिल जैसे उस वक्त धड़कना भूल गया हो। शेरू अकेला था और पहली बार उसके गिर्द खामोशी ज्यादा गहरी लग रही थी। जैसे ही शेरू अंधेरी वादी के करीब पहुंचा, हवा ठंडी और भारी हो गई। अंधेरा गहरा होता चला गया। अचानक जमीन हिली और धुंध के बीच से काला अजगर निकल आया। उसका जिस्म पहाड़ों जैसा बड़ा था, आंखें आग की तरह चमक रही थीं। शेरू ने हिम्मत जमाकर हमला कर दिया। जंगल का सबसे बड़ा मुकाबला शुरू हो चुका था। लेकिन कुछ ही देर में शेरू को महसूस हुआ कि ये मुकाबला आसान नहीं। अजगर की ताकत उसके अंदाजे से काफी ज्यादा थी। एक जोरदार वार ने शेरू को दूर फेंक दिया। उसका जिस्म जख्मी था, सांस भारी हो रही थी। उस पल शेरू ने पहली बार हार को करीब से महसूस किया। उसका गुरूर टूटने लगा और उसकी आंखों में आंसू आ गए। जमीन पर गिरते हुए शेरू ने सोचा कि अगर आज वो मर गया तो जंगल का क्या होगा। उसे याद आए वो लम्हे जब उसने मदद मांगने वालों को ठुकराया था। उसे समझ आ गया कि अकेला होना असल कमजोरी है। उस पल शेरू ने दिल से दुआ की, सिर्फ अपनी जिंदगी के लिए नहीं बल्कि जंगल के लिए भी। तभी दूर से तेज आवाजें सुनाई दी। जंगल के जानवर वहां पहुंच चुके थे। हाथी अपनी पूरी ताकत से आगे बढ़ा। बंदर दरख्तों से कूदकर अजगर को परेशान करने लगे। परिंदे हवा में घूमकर उसकी आंखों पर हमले करने लगे। सबने मिलकर मुकाबला किया। अजगर जो अकेले शेरू पर भारी था, इतनी मुकम्मल इत्तेहाद के सामने ज्यादा देर टिक ना सका और वापस अंधेरों में भाग गया। जंगल बच चुका था। शेरू जख्मी था मगर जिंदा था। उसने सर उठाकर अपने गिर्द खड़े जानवरों को देखा। उसकी आंखों में शर्म और शुक्र दोनों थे। धीमी आवाज में उसने कहा, मुझे माफ कर दो, मैं गलत था, असल ताकत तुम सब हो। जंगल के जानवर खामोश थे लेकिन उनकी आंखों में मोहब्बत चमक रही थी। कुछ अरसे बाद शेरू बिल्कुल बदल चुका था। अब वो सिर्फ शेर नहीं बल्कि एक रहमदिल रहनुमा था। वो कमजोर की मदद करता, सबकी बात सुनता और हमेशा याद रखता कि ताकत का असल मतलब जिम्मेदारी होता है। जंगल फिर से खुशहाल हो गया, लेकिन इस बार डर से नहीं, भरोसे से। और अंधेरी वादी, वो वादी अब भी थी, लेकिन जंगल को अब उसका खौफ नहीं था, क्योंकि उन्हें पता था कि जब सब साथ होते हैं तो अंधेरा भी हार जाता है।